हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर न्यू ब्लॉग। आज हम आए हैं अंजनी कुंड और वाटरफॉल देखने के लिए और शायद सामने वाला डूंगर भी क्रॉस कर लेंगे, चल लेंगे। तो कैसे है भाई लोग? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ये एक्साइटेड है ना? बहुत एक्साइटेड है सभी। ऑफ रोडिंग में गाड़ी चला के आए हैं। काफ़ी धूप आ रही है सामने से, तो चलिए हमारे साथ। क्या बोलो जो नहीं एरना से एटले तो हम नहीं एरना। अंजनी बाल हनुमान मंदिर है, अंजलि माता का मंदिर है। काफ़ी अच्छा व्यू आ रहा है। सह्याद्री माउंटेन रेंज की पर्वतशाला ये। हम चल के जा रहे हैं अंजनी केव और वाटरफॉल तक। जेसी की गाड़ी नहीं चढ़ा पाया जेसी बॉय, तो हम चल के जा रहे हैं। इस भाई ने बहुत हिम्मत मारी, जिगर भाई ने, लेकिन ये चढ़ा नहीं पाया। साला डरपोक है, इसके वजह से हम चढ़ नहीं पाए। तो हमको चल के जाना पड़ेगा यहाँ से पीछे। वो उधर डूंगर है, आपको दिखेगा नहीं। तो 3-4 किलोमीटर जेसी के वजह से हम चलेंगे। चलो, ऐसा थोड़ी होता है। ऐसा ही होता है। चलो, गाड़ी नहीं लाया ना, चलिए। क्या दिखा रहा है जेसी भाई? क्या दिखा दे रहा है तू? गीले पत्थर। तू तो जा नहीं सकता, इसलिए बोलना नहीं। अभी जेसी की फटके ढीली हो चुकी है, मत बनाओ। अभी धीरे धीरे चल रहा है ये। क्या बोल रहा है जेसी भाई? कुछ नहीं, वो सामने दिख रहा है। क्या वाटरफॉल कहते हैं ना? तू इस डूंगर पर चढ़ पाएगा? अभी कह नहीं सकते। क्यों? फट जाती है तेरी? ऐसा थोड़ी ना बोला मैंने। ऐसा ही होता है। लॉकडाउन में साला मोटा हो गया ये देखो। पेट देखो जेसी बॉय का। इसके भी चैनल है यूट्यूब पे, जेसी बॉय ऑफिशियल। मेरे चैनल पर है ना, करियर खत्म थे, लेकिन करियर शुरू होने से पहले ही उसका करियर खत्म हो गया। और पबजी प्लेयर था ये पहले, लेकिन इंडिया में पबजी बैन कर दी मोदी सरकार ने। साला नूब था। नूब रहा साला एक नंबर का। काफी अच्छा खेलता था, लेकिन अभी ये रही नागली। हाँ, पबजी बैन होने के बाद ये खत्म। ये जेसी बॉय नागली के विषय कुछ नहीं जानता। पता है इसको नागली कहते हैं, इतना तो पता है। तो पूछ क्यों रहा था? ये हमको पूछ रहा था कि ये इसको क्या बोलते हैं? इस पे भी न्यूब है साला। क्या बे तू भी, तुझको कुछ भी नहीं पता है क्या यार? जेसी भाई को काफ़ी सारा स्ट्रगल करवा के हम लाए हैं यहाँ तक, जैसे तैसे करके यहाँ तक आ गया है। तो फाइनली हम पहुँच गए हैं अंजनी वाटरफॉल। ये यहाँ पे दिखेगा, एक मिनट मैं ब्लैक दिख गया होगा। तो फाइनली हम पहुँच गए हैं केव के पास। वाटरफॉल भी अच्छा सा पड़ रहा है। और ये है हमारा छोटा सा गाइड, हमारे साथ आया है गाँव में से। तो कबीर सिंह के चश्मे हम पे कैसे लग रहे हैं बताना जरूर, कमेंट प्लीज़। हम एटलीस्ट 8 बजे निकले थे घर से। जा रहे हैं, भूखे हो गए हैं, तो खा रहे हैं। क्या खा रहे हैं? पॉपकॉर्न, पॉप ड्रिंक्स खा रहे हैं। मेरे पॉप ड्रिंक खा रहा है। क्या हुआ जैसी बॉय?
क्यों बुला रहा है वहाँ हमको? जैसे भाई नीचे बुला रहा है, तो ये खा के नीचे जाएंगे और काफ़ी अच्छा व्यू दिखाएंगे हम आपको, तो बने रहिए हमारे साथ। तो फ्रेंड्स यहाँ आके काफ़ी रिलैक्स फील हो रहा है हमको, काफ़ी शांत, पीस, वाह मौसम फीलिंग आ रही है यहाँ पे आके। ये ऐसी साला भुक्खड़ क्या खा रहा है? अकेले ही खा रहा है जैसे भुक्खड़ साला, जैसे तैसे करके इसको हम लाए यहाँ तक, फिर भी अकेला खा रहा है। इसका भी नहीं हम लोग को भाव भी नहीं देता क्या रे भाई। काफ़ी अच्छा व्यू है यहाँ पे, रिलैक्स फील कर रहे हैं यहाँ पे बैठ के हमारे बेटा वाला। फ्रेंड्स हम फाइनली केव्स के पास आ गए हैं, गुफा है यहाँ पे, ये काफ़ी अच्छा व्यू, इधर से रिम झिम पानी गिर रहा है। Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. हम खड़ी चढ़ाई पार करके ऐसे हम इधर ऊपर आ गए हैं। इधर से काफ़ी अच्छा धोध का व्यू दिख रहा है नीचे। हम जिगर भाई के साथ आए हैं ऊपर, 2 ही लोग हमारे फ्रेंड नीचे ही हैं अभी, क्योंकि चढ़ नहीं पाए वो लोग नहीं, थक गए थे इसीलिए ऊपर नहीं आए। पहाड़ियाँ दिख रही है, यहाँ से पानी जाता है, यहाँ से लेके यहाँ से नीचे धोध है। वाह कैसा लग रहा है जिगर भाई यहाँ पे आके? बहुत अच्छा है, इधर बहुत अच्छा है ना, सुकून मिलता है ऊपर आके। Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. तो फ्रेंड्स काफ़ी मज़ा कर लिया है हमने यहाँ पे आके, सारे चिल कर लिए, यहाँ पे नहा लिए हम सब, फ्रेश हो गए हैं, मूड फ्रेश हो गया है सारे फ्रेंड्स का। जैसे भाई फ़ोटो शूट कर रहा था।